जय हिंद। आप सबका स्वागत है मिस फायर के इस नए एपिसोड में। मिस फायर के इस एपिसोड में आज हम बात करेंगे बिहार की पॉलिटिक्स की। आज हम बात करेंगे कई सारी घटनाक्रमों पर, उन घटनाक्रमों पर जिन पे लोगों की नजर तो है, लेकिन उसके पीछे होने वाली कहानियों के बारे में लोगों को पता नहीं है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ आपदाओं की। जैसे कि आप सबको पता है, मॉनसून ने अपना रुख हिंदुस्तान की ओर जैसे ही किया, वैसे ही कई जगहों पर वज्रपात होना शुरू हो गया है। उत्तराखंड में भूस्खलन और बादल के फटने से कई मौतें हो चुकी हैं। पिथौरागढ़ में एक बहुत बादल फटने की वजह से अब तक 14 लोगों की जान जा चुकी है। हरिद्वार में वज्रपात हो चुका है, जो आपका जाना माना घाट जो है हर की पैड़ी, उस पे भी नुकसान हुआ है। उत्तराखंड में ही, जैसे कि हमने इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस किया था, स्वास्थ्य सुविधाएं ना होने की वजह से हमारी एक छोटी बहन को अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा। जच्चा बच्चा दोनों ही नहीं बच पाए। एक ऐसा ही इंसिडेंस फिर से हमारे सामने आया है, जब पहाड़ से स्वास्थ्य केंद्र की ओर जाती हुई एक महिला को रास्ते में ही प्रसव पीड़ा हुई और उन्हें वहीं पर बच्चे को जन्म देना पड़ा। लेकिन जच्चा और बच्चा इस समय दोनों ही स्वस्थ हैं, दोनों जीवित हैं। लेकिन इस तरह के हालात अगर होते रहे तो कब तक हम भगवान भरोसे चीजों को छोड़ेंगे। उत्तराखंड से रुख करते हैं हम आगे, फॉलो करते हैं गंगा को जिसके विषय में बात हो रही थी कि गंगा को निर्मल किया जाएगा, स्वच्छ किया जाएगा। और गंगा की धारा जिसके लिए उत्तराखंड लड़ रहा है, जल जंगल जमीन जिसकी वजह से उत्तराखंड का इतना बड़ा आंदोलन हुआ, उत्तराखंड बनाया गया, उसी गंगा की धारा पे जब हम बहते हैं और नाव रखते हैं तो हम आज पहुंचेंगे बिहार। हम पहुंचेंगे उस भूमि में जो कि देव भूमि से कनेक्टेड है, गंगा की वजह से भी, और इसलिए भी क्योंकि वह एक बहुत पुराना एजुकेशन सेंटर था। जी हाँ, हिंदुस्तान के इतिहास में अगर हम कभी भी एजुकेशन सेंटर्स की बात करेंगे, संस्कृति की बात करेंगे, संस्कार की बात करेंगे, तो जितना उत्तराखंड, जितना कश्मीर, उतना ही पाटलिपुत्र, उतना ही बिहार और नॉर्थ ईस्ट आपके सामने आएगा। आज हम बात कर रहे हैं संतोष महतो जी से। आज हम बात करेंगे जेडीयू की। आज हम कई सारी ऐसी बातें करेंगे जो आपके दिलों में है और जो हमारे दिलों में है। तो मैं स्वागत करता हूं संतोष जी का। संतोष जी, आपका बहुत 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 धन्यवाद। बहुत स्वागत है। वेलकम टू मिस फायर। संतोष जी, तो सबसे पहले जैसा कि हमने आपको बताया, मिस फायर में जो सवाल हैं वो ज्यादातर स्टूडेंट्स की तरफ से आते हैं, ज्यादातर उन लोगों की तरफ से आते हैं जो आमतौर पर एक साधारण जिंदगी जीते हैं, लेकिन उनके क्वेश्चंस हाँ या ना के होते हैं। तो हमारे सवाल भी आपसे हाँ या ना के होंगे। कुछ कुछ चीजों में हम लोगों को आपसे स्पष्टता चाहिए होगी। तो सर, सबसे पहली बात, पहले मैं लोगों को बता दूं कि संतोष महतो जी जेडीयू के एक प्रमुख जो नेतृत्व दल है उससे ये ताल्लुक रखते हैं। जेडीयू एक वह दल है, फिर से अगर हम हिंदुस्तान की आजादी के बाद हिंदुस्तान के पॉलिटिकल नेचर को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा जेडीयू का कितना बड़ा इतिहास है, सोशलिज्म का कितना बड़ा इतिहास है। सोशलिज्म को प्रोटेक्ट करने वाली एक या दो पार्टीज जो हैं, उनमें से जेडीयू का एक बहुत बड़ा नाम है, जो शायद कम्युनिज्म को सोशलिज्म से आज भी अलग करके रखे हुए हैं। लेकिन सवाल तब उठते हैं संतोष जी, जब जनता दल यूनाइटेड सरकार में एक अहम सरकार चला रही है, चीजें बना रही है, पुल बना रही है, लेकिन पुल ढह जाता है। कोई एक स्पष्टीकरण, एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन सर नहीं आता है। हम बिहार की बात कर रहे हैं, बहुत बहुत समय से एक कनेक्टिंग रोड की, एक कनेक्टिंग पुल की जो रिक्वायरमेंट थी, उसे उसकी मांग थी, वो बना और कुछ ही समय में वो ध्वस्त हो गया। क्या कहना चाहते हैं सर इसमें? क्या लोग समझें कि आज भी ठेकेदारी के अंडर ही ये सारी चीजें रहेंगी? ये सारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है एक तरह से ठेकेदारों के हाथ में चला गया है, क्योंकि इस तरह की ये पहली शुरुआत तो नहीं है सर। देखिए, ये बिहार राज्य पुल निर्माण निगम के तहत से ये बनाया गया था। माननीय मुख्यमंत्री जी ने काफी संज्ञान में लेकर के इस पुल का निर्माण करवाया था और उससे बेहतरी हुई थी, पूरे क्षेत्र की जनता को काफी सुविधा थी। जहां तक पुल निर्माण की बात थी कि पुल क्षतिग्रस्त हो गया या पुल ढह गया, वैसी कोई बात नहीं है। वहां का कोई भी पिलर जो है अभी हिला तक नहीं है उस पुल का।
उसमें गलतियां क्या हुई कि जो स्थानीय वहाँ के जो मुखिया है या कोई स्थानीय वहाँ की कोई जनता है, चाहे किसी भी मानसिकता, वो विकसित मानसिकता के होंगे, हमको लगता है यही बात है कि सीधा अगर लिंक रोड जो जुड़ता है पुल से, उस लिंक रोड के नीचे से, जो कि हमारी राज्य सरकार ने भी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने संज्ञान लेते हुए त्वरित कार्रवाई करते हुए वहाँ टीम भेजा था अपना जांच के लिए। कारण क्या था कि ऐसा ये बहाव इसमें चालू हो गया। तो वहाँ वो मतलब आकलन मिला गाँवों के अनुसार, प्रदर्शियों के अनुसार, सब लोगों ने कहा कि साहब वो जेसीबी के से माटी जो है, जो मिट्टी जो पुल के अंदर बाहर जो लिंक रोड था जो ज्वाइन किया गया था, उसमें वो लिंक रोड को जो है जेसीबी से माटी काट करके और वो माटी को अनंत ले जाया गया है। वहाँ का स्थानीय कोई मुखिया था, पूर्व मुखिया था, और वहाँ के स्थानीय जो लोग थे, वो लोग भी माटी कुछ ले गए थे जहाँ, मतलब ये एक साजिश के तहत वहां हटाया गया है। और मैंने अधिकारियों की सुस्ती कहिए या कुछ भी कहिए, वो उसको देख नहीं पाया, कोई बता नहीं पाया, और इसकी वजह से पानी का बहाव आ गया और वो बांध से टूट तो टूट सर गया जब उधर। और जब ये वहां लिंक बिल्कुल सर, मैं समझ सकता हूं, क्योंकि अभी जो रिपोर्ट्स आई हैं उसके तहत कई सारे लोगों के ऊपर एफआईआर भी हुई हैं, कई ये सारे निश्चित निश्चित सरकार हमारी। पर हम बात कर रहे हैं सर 250 करोड़ से ऊपर की लागत के एक पुल की, जी जी। और लिंक पुल रोड की। हाँ, हम लिंक रोड की, चलिए हम बात करते हैं लिंक रोड की सर। तो दिस इज पुल इधर पुल दिस में इज कोई पुल में कोई तब्दीली नहीं आई है। पुल में जियो का त्यों खड़ा है। पुल में कहीं कोई हल्का भी मतलब खरोच भी नहीं है। पुल का जो पिलर है बिल्कुल सेफ है, और उसको हम लोग अपना सरकार जो है हर पहल कर रही है कि उसको कैसे नियंत्रित किया जा सकता है। ठीक है सर। तो इन्वेस्टिगेशन इस पर जारी है, इन्वेस्टिगेशन निश्चित जारी है, होगी। एफआईआर हुआ है, सब पर कार्रवाई होगी, और जो लोग दोषी होंगे, या अधिकारी हो या पदाधिकारी हो या ठेकेदार हो, सब लोग जेल जाएंगे। मुख्यमंत्री जी के राज सर में यही तो होता है, नीतीश जी सर के राज में कोई बचता नहीं है। सर ठीक है, नीतीश जी के राज में कोई बचता नहीं है, लेकिन अगर हम आपूर्तियों की बात करें, क्या सरकार के पास टैक्स का पैसा, जनता के टैक्स के पैसे से जो ये पुल बन रहे हैं या जो ये सुविधाएं हो रही हैं, लिंक रोड की अगर हम बात करें कि अगर लिंक रोड को भी ढाया गया है या लिंक रोड ढही है, तो अगर लोग इसमें कुछ दोषी पाए जाते हैं तो ये जेल चले जाएंगे, इनके ऊपर इनकी सजाएं होंगी, लेकिन ये आपूर्तियां कौन निश्चित करेगा सर? निश्चित जाएंगे, जेल जाना ही पड़ेगा। देखिए, जो गलती करता है उसको सजा मिलनी चाहिए। अब इसमें आपूर्ति कौन करे? आपूर्ति कहाँ से होगी सर? पैसों की आपूर्ति क्या यहाँ पर भी हम देख सकते हैं, जैसा यूपी में हुआ है कि पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों के ऊपर जो है जो जुर्माने लगाए गए हैं, क्या उसी तरह की कुछ चीज यहाँ पर भी हम देख सकते हैं अगर देखिए, ये सिद्ध होती है? माननीय मुख्यमंत्री जी एक एक पहलू पर नजर बनाए हुए हैं। ये तो स्टैंड उन्हीं को लेना है, सरकार में है वो। और मुख्यमंत्री जी हमको लगता है कि बहुत कुछ सोच समझ के काम स्टेप लेते हैं। वैसे कोई फटाक से बोल देना या फटाक से किसी बात पर एक्शन ले लेना नहीं माननीय मुख्यमंत्री संतोष जी का जी, नेचर नहीं है। संतोष जी, आप जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो हमें एक डायरेक्शन का पता चलता है कि सरकार की एक जी डायरेक्शन होती है, सभी लोगों की एक डायरेक्शन होती है सोचने की। एक मैं देखिए आपसे इन सवालों का पूछने के लिए मैं एक आपसे दो टूक सवाल इसलिए पूछ रहा हूं सर, क्योंकि आप लोगों की पार्टी की एक हिस्ट्री रही है। जब हम जी पार्टी जी। की हिस्ट्री की बात करते हैं तो आपके बड़े बड़े दिग्गज नेता, और यही नहीं कि जो आपकी पार्टी से जुड़े हैं, लेकिन आपकी पार्टी के अलावा भी जो नेता आप लोगों के साथ जुड़े हुए भी रहे हैं, अगर हम बात करें जॉर्ज फर्नांडिस साहब की, तो हिंदुस्तान में ऐसे नेता होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ऐसा नेता होना, ऐसा लेजेंड होना बड़ी सही बात है। सही बात है। वो बहुत लेजेंड बड़े समाजवादी नेता थे वो जगन्नाथ साहब। लेजेंड जिसे हम कहीं ना लोग के कहीं आदर्श रहे हुए हैं। हम भुला चुके हैं, वो लेजेंड जिसने हिंदुस्तान को सबसे पहले आत्मनिर्भर होने की बात कही थी, वो बातें कहीं ना कहीं भुला दी गई हैं। सबसे पहले जिसने इंडस्ट्रियल जो आउटकम, जो इंडस्ट्रीज ने हिंदुस्तान को कब्जे में लेने की बात करी थी, उससे छुड़वाने की बात करी थी, जॉर्ज फर्नांडिस। आपकी पार्टी से सोशलिस्ट सरकार आपकी, सोशलिज्म को समझने वाली, कम्युनिज्म से सोशलिज्म को दूर रखने वाली पार्टी आपकी, कल्चरल एजुकेशन, कल्चरल सिनेरियोस को प्रिवेंट करने वाली पार्टी आपकी, ये सब बातें जब आपकी पार्टी करती है, इन सारी चीजों को जब आपकी पार्टी लेके चलती है, तो सर ये सवाल करना हमारा लाजमी हो जाता है। निश्चित आपसे निश्चित रूप से हम आपका आपसे स्वागत करते हैं इस सवाल के लिए। ये डायरेक्शन जानना हमें जरूरी हो जाता है कि क्या सरकार कुछ कड़े फैसले लेने के लिए तैयार होगी, क्योंकि इतना बड़ा, अगर हम इतने बड़े बजटरी की बात करें तो पूरा का पूरा, अगर वो बजटरी हम सर, अगर देखिए अभी तो इन्वेस्टिगेशन जारी है, इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी निकल सकता है। यदि ये निकलता है कि कुछ लोगों ने जानबूझकर इसके ऊपर अटैक किया है, जानबूझकर इसको गिराया है, तो शायद सजाएं भी कुछ इसी तरीके की होनी चाहिए कि कल की डेट से निश्चित कोई इसके निश्चित ऊपर आक्रमण ना करे। निश्चित निश्चित सजा हम होगी, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए सर, दूसरा सवाल सर आपके लिए, हमारी
टीम से है। अभी जब उनको पता चला कि हम आपसे बात कर रहे हैं, कुछ आप ही के एरिया से लोग हैं, हमारे पास कुछ आरा से स्टूडेंट्स थे, उन लोगों का एक सवाल आया सर, बड़ा ही स्पष्ट सवाल आया और मैं बड़ी स्पष्टता से इसे पूछूंगा कि जी सर जी। हम बात कर रहे हैं इस समय में पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग। अति पिछड़ा वर्ग। आप अति पिछड़ा वर्ग को आप रिप्रेजेंट करते हैं। जी सर पहले मैं इसकी भूमिका बता दूं, इस सवाल की भूमिका यह है कि जिस समय मैं कुछ पुराने आप सोशलिस्ट नेताओं को जानता हूं, आज वे 90 साल के हैं, आज भी लड़ाई लड़ रहे हैं, कुछ उत्तराखंड में भी हैं, कुशल पाल सिंह जी उनमें से एक बहुत बड़ा नाम है। आज भी वे समाज की लड़ाई लड़ रहे हैं और शायद वे एक सबसे पुराने उन लोगों में से हैं जिन्होंने हिंदुस्तान में आ रही इस कुरीति, छुआछूत और इन सबके ऊपर एक एक वज्र प्रहार किया था। अपने ही घर से उस चीज को शुरू करी थी और बहुत से लोगों की उनको अवमानना भी झेलनी पड़ी, बहुत से लोग उनसे नाराज भी थे। उस समय सर एक बात थी कि कहीं ना कहीं समाज को एक संतुलन में ले आया जाए, हल्के हल्के कर्माधार पर समाज को ले आया जाए। आज स्टूडेंट्स पूछते हैं कि करीब करीब 60 साल बाद, 65 साल बाद भी हम उसी दायरे को देखते हैं। आज भी हम कैटेगराइजेशन पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और बाकी और वर्गों में करते हैं। तो आपसे जानना चाहेंगे सर, क्या इसके पीछे लॉजिक क्या है और किस तरह से समाज को वापस उसी प्लेटफॉर्म पे लाने की आपकी नीतियां होंगी? देखिए, ये नीतियाँ तो आज की नहीं है, ये नीतियाँ तो युग युगांतर की है कि जो समाज में जो वर्गीकरण किया गया है, वो शास्त्रों के हिसाब से किया गया है। जनरल कैटेगरी को अलग बांटा गया, बीसी को अलग बांटा गया, एससी एसटी को अलग, मतलब ये परंपरा जो है बहुत पहले की है। इसको हम चाह कर भी खत्म नहीं कर सकते हैं। जो लोग अभी सामाजिक कुरीतियों के बारे में लड़ रहे हैं या जिनका थीम है वो बहुत अच्छा थीम है, उसमें कोई कोई शक नहीं है, हम लोग उसका समर्थन करते हैं। लेकिन जो समाज में जो अभी लोग हैं, जो चाहे किसी किस्म के लोग हैं, अपर क्लास के लोग हों तो अपने आप को अपर क्लास की बात करेंगे, मिडिल क्लास के लोग हैं तो मिडिल क्लास की बात करेंगे और लोअर क्लास की है तो लोअर की बात करेंगे। तो उसमें ग्रेडिंग की गई है, इस ग्रेडिंग को अभी खत्म करना हम लोग के बस के लोग नहीं है। इतनी बड़ी ये समाज का एक बहुत बड़ा कोड है और इस कोड को इतना आसानी से खत्म नहीं रहता है। माननीय नीतीश जी जो हमारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और बिहार के माननीय मुख्यमंत्री भी है, वो हमेशा समता मूलक समाज की बात करते आए हैं। नीतीश जी भी हम लोग के समाज सुधारक के रूप में बहुत बड़े योद्धा हैं और नीतीश जी हमेशा समता मूलक समाज की बात करते हैं, किसी वर्गीकरण की बात नहीं करते हैं। तो ये सब एक माहौल ही हो रहा है। लेकिन कुछ लोग मानने वाले हैं कि साहब इनका ये स्थिति है, इनका ये स्थिति है। अब इतना अच्छा कार्य करने के बावजूद भी 50 लांछन लग जाता है। तो ये सब समाज की रीतियां और कुरीतियां जो आती जाती रहेंगी। लोगों का जो मानना है कि 60-65 साल बीत गया, जो लोग ये पूछते हैं प्रश्न, वो अपने आप को पहले झांक करके देखे कि हाँ साहब मेरे अंदर ये कुरीतियां है कि नहीं है। अगर अपने अंदर कुरीति निकाल लेंगे तो सब खत्म हो जाएगा। जो लोग पूछते हैं सवाल उन्हीं से पूछा जाए। जी अब ये जी। हम उसको क्या कर सकते हैं, ये उन्हीं के अंदर है छिपा हुआ मैं सवाल का जवाब। मैं कि अगर आप बिल्कुल अपने आप को स्वच्छ समझ रहे हैं कि हम अगर स्वच्छ हैं, हम जातिवादी नहीं मानते हैं, तो फिर वही खत्म हो जाएगा मामला। बिल्कुल सर, खुद खुद में। मैं आपकी बात बिल्कुल समझता हूं, लेकिन सर जब हम बात करते हैं लोगों को साथ में लाने के लिए और एक बहुत बड़ा, जब पहली बार नीतीश जी ने बदलाव किया बिहार की राजनीति में, करीब 15 साल की राजनीति जी। जिसको आप लोगों ने बताया था कि 15 साल की जो एक राजनीति थी, एक तरह का एक एक दलदल था जंगल या राज, जंगल राज। जंगल राज था, उस जंगल राज को तोड़ा। तो सर जब लांछन लग रहे हैं आप ही के एमएलएस पे अभद्रता के, या एक अभी जो करीब एमएलसी के, जेडीयू के जो हमारे जो नेता थे आपके, उनके ऊपर जब ये आरोप लगे तो उसकी इन्वेस्टिगेशन इंटरनली कितनी चल पाई सर? निश्चित चल पाई। देखिए, कोई भी अगर संज्ञान में आता है मामला हम लोग के माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में या चाहे पार्टी के संज्ञान में, तो निश्चित रूप से उसका संज्ञान लिया जाता है। आप सब पर विधिवत कार्रवाई, चाहे वो हमारे पार्टी का विधायक हो या विधान पार्षद हो या एमपी हो, कोई भी, इसमें कोई बख्शा नहीं था। पार्टी का कोई पदाधिकारी भी हो गलती करता है तो मुख्यमंत्री जी त्वरित उसको कार्रवाई करते हैं, उसका संज्ञान में लेते हैं और जहां तक होती है उचित कार्रवाई होती है, उसमें कहीं भी शंका नहीं है। तो वो सर पहले ये वाली बात नहीं है कि लाठी भी चलेगी और बात भी चलेगी, वो नहीं। केवल बात थी, मैं नीतीश जी केवल कलम की बात करते हैं, नीतीश जी लाठी की बात कभी नहीं करते हैं। चलिए सर, माननीय मुख्यमंत्री। इस बात को मैं आपने ये चीज बोली है, इस बात को हम रिकॉर्ड पे रखते हैं, क्योंकि कई सारी चीजें अब आगे आएंगी। आपसे हमारा विचार विमर्श तो इस पे होता ही रहेगा। आपकी इन बातों को हम एज अ रिकॉर्ड रखते हैं। कुछ चीजें होंगी जो हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे, उनके कितनी जल्दी उनके रिजल्ट्स आते हैं या पब्लिक कितनी जल्दी किया जाता है पार्टीज को, जो कि एक बहुत बड़ा
एक एक बहुत बड़ा डिसीजन था आपकी पार्टी का कि कोई भी चीज अंदरूनी नहीं रहेगी, एक पर्टिकुलर मीटिंग के बाद, एक पर्टिकुलर इन्वेस्टिगेशन के बाद उसे पब्लिक किया जाएगा। सर तो निश्चित निश्चित। बात आती है आपके ही पड़ोसी, आपके ही साथ में खड़े होने वाली दूसरी पार्टी की, जब तेजस्वी जी, तेजस्वी यादव आरजेडी के, आप लोगों के ऊपर लगाते हैं इल्जाम कोरोना से में करी गई अनदेखियों का। कोरोना कोविड 19 सिचुएशन में वे बोलते हैं कि बिहार अभी अपने पांव पर ढंग से नहीं खड़ा है। उनका कहने का मतलब यह है कि बिहार में वो सारी चीजें नहीं की जा रही हैं जो कि कोविड 19 सिचुएशन से बचाने के लिए बिहार को करी जानी चाहिए। तो सर उस पर आप देखिए क्या इसमें कहते हैं? देखिए इसमें तो हम ये कहना चाहते हैं कि तेजस्वी जी बहुत अभी नासमझ वाली बात करते रहते हैं। बिहार की क्या, पूरा हिंदुस्तान ही नहीं, पूरा वर्ल्ड भी इस कोरोना महामारी से जुड़ रहा है, और पूरा देश की स्थिति मोटा मोटी वही सन से है। बिहार तो काफी ग्रोथ रेट इतना बढ़िया कर करके और कंडीशन लगा खड़ा कर दिया, कम से कम एम्स में, एनएमसीएच में, पीएमसीएच में, अब जितनी सेक्टरें हैं, दरभंगा मेडिकल कॉलेज में, मुजफ्फरपुर में, सब लोगों में कोरोना के लिए इलाज के लिए व्यवस्था माननीय मुख्यमंत्री ने करा दिया है। सबका बेड और सब चीज चल रहा है। देखिए कहीं कहीं कुछ बातें आ जाती हैं डॉक्टरों के द्वारा, कहीं कोई मामला आता है स्टाफ के द्वारा, उसको सरकार को बदनाम करने के लिए एक दो इन लोग को मसाला मिल जाता है, उसको लेकर के ये लोग अपना शुरू कर देते हैं। तेजस्वी यादव अभी बहुत कुछ उनको सीखने की जरूरत है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनको बहुत कुछ सिखाने का प्रयास किया था, लेकिन वो लोग सत्ता के बिल्कुल एकदम ऐसे चहेते आदमी है कि सत्ता परिवर्तन कर करके और चढ़ जाना चाहते हैं कि हम चढ़ जाए, लेकिन सर कोई बात, जानकारी कुछ हो नहीं। देखिए बात तो सही है ना कि जब हम बात कर रहे हैं कोविड 19 सिचुएशंस की, कुछ कुछ गांव जो ऐसे हैं जो कि बहुत दूर दराज में हैं, जिस तरह की सिचुएशन में आज अभी उत्तराखंड की बात कर रहा था, जहां पर स्वास्थ्य सुविधाएं उतनी अच्छी तरीके से मुहैया नहीं हो पाती हैं डिस्टेंसेस की वजह से, वहीं वो हालात भी बिहार में, इससे तो आप मना नहीं करेंगे? उससे मना, देखिए मना क्यों नहीं करेंगे हम। जो 15 साल पहले बिहार का स्थिति था, जो तेजस्वी जी के पिताजी लालू राबड़ी जी शासन काल था, तो वहाँ अस्पताल नाम कोई चीज ही नहीं था, दवा नाम कोई चीज ही नहीं थी, बिल्डिंग नाम कोई चीज ही नहीं था। और वो बात करते हैं स्वास्थ्य के, आज स्वास्थ्य महकमा पूरे राज्य में हर एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जहाँ चले जाए डॉक्टर वहाँ बैठे हैं, नर्सिंग बैठते हैं, वहाँ तमाम चीजें सुविधाएं हैं, लाइट है, बिजली है, बिल्डिंग है, सब चीजें क्या नहीं है। बिहार में ऐसा कुछ भी नहीं है। एक दो प्राथमिक स्वास्थ्य को छोड़ करके आप जितनी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र आप देख लीजिए, कहीं ना कहीं ऐसा कोई व्यवस्था नहीं है जो राज्य सरकार ने छोड़ा नहीं है। तो फिर सर लेकिन अब कहीं अगर जो कहीं कमी आती रहती है, सरकार ही है, कमी आती रहती है, उसको आप लेके बहुत बड़ा माहौल बनाएंगे। आपने देखिए 15 साल में आपने क्या किया था। 15 साल में जो शिक्षा का माहौल था, जो स्वास्थ्य का माहौल था, ये जो चलिए सर सीधा विकास का सवाल, दर था, मैं ये तो तो पूरा सीधा मुख्यमंत्री जी ने पलट दिया है। बिल्कुल बिल्कुल, इसको आप लेकिन नहीं मेरा ना कर सकते, विकास मेरा की आप। मेरा सीधा मैं आपसे अगर ये बात करूं कि अभी जो कुछ कमी पेशियां रह गई हैं, बिल्कुल जैसे कि आपने जी पहले बोला कि कमी पेशियां रह गई हैं, उसमें नीतीश सरकार जो है, नीतीश जी की सरकार, वो उस पर धावा बोल रही है। हर जो भी गलतियां पेशियां हैं उनको कम कराने की भी पूरी पूरी गुंजाइशें सरकार में हैं। लेकिन किस तरह के आप स्टेप्स ले रहे हैं, किस तरह से आप लोग आगे आ रहे हैं इस सिचुएशन से डील करने की? और उसके साथ ये सवाल इसलिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, क्योंकि प्रलय का दौर तो चल रहा है। दिल्ली से लेकर बिल्कुल। उत्तराखंड से लेकर बिहार में जो प्रलय हुआ है, उसमें कई लोगों ने अपनी जानें जो है वो गंवाई हैं। आज हम बात करते हैं, डॉक्टर्स का कहना यह भी है कि कोविड 19 के साथ साथ और भी कई सारी जो बीमारियां हैं, और अभी आप लोग ऐसे दौर में हैं जहां पर पानी के छोड़े जाने के, नेपाल जैसे ही हर बार ये सिचुएशन क्रिएट करता है बिहार के लिए, पानी के छोड़े जाने की वजह से कई लोगों को हर बार जान से हाथ धोना पड़ता है। उसकी क्या वजह हैं और क्या उसके ऊपर काम होगा सर? क्योंकि ये तो आज से नहीं चल रहा है ना सर, ये तो बहुत टाइम से चल रहा है। किस तरीके से देखिए। रोका जाएगा? क्या प्लानिंग्स होंगी? सेंटर की सरकार भी जो है वो आपके साथ में है। जी जी। आप बिल्कुल एक नेबरिंग कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, और हर बार की ये परेशानी है सर आपके साथ। फिर अभी वहां पर और जो सरकार है वो भी थोड़ी सी ऐसा लगता है कि वो हिंदुस्तान की तरफ से विमुख होती हुई नजर आ रही है। ऐसे में लोगों को किस तरह से सहूलियत दिलाएंगे सर? देखिए पहले पहले तो था ही कुछ नहीं। मैं बताना चाहता हूँ कि पहले गंडक बराज जो था, या कोसी नदी था, वो सबका जो निर्माण का जो उसका जो स्टैंपिंग था, जितना पिलर था, पाइलिंग था, वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने से देख रेख करके उसका सबको सही करवाया है। और पानी को कैसे रोका जाए, पानी को कैसे फ्लो को आगे ले जाकर टर्न अप किया जाए कि लोग सुरक्षित रह सके, और इसके बारे में वही कई निजामें चल रही हैं। और माननीय मुख्यमंत्री जी डेली हाई लेवल मीटिंग कर रहे हैं इस बाढ़ के मामला में, कि नेपाल से कितना क्यूसेक पानी आ जाएगा। अभी कल ही 3-4 क्यूसेक पानी उसे छोड़ा गया है। लेकिन सभी अधिकारियों को, जल संसाधन विभाग से लेकर के गंडक परियोजना के अधिकारियों को
जितने इंजीनियर है, एक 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 से एक इंजीनियर लोग को बुला करके और माननीय मुख्यमंत्री जी हाई लेवल मीटिंग करके उनको निर्देशित कर दिए हैं। मैं लेकिन सर कैबिनेट में रूप से मॉनसून में ही तो मीटिंग हो रही है सर, ये नहीं, साल पहले के पहले पहले 2 महीने पहले भी मीटिंग हुई थी। माननीय मुख्यमंत्री जी ने मीटिंग किया था जल संसाधन विभाग का, और उस उनके माननीय मंत्री संजय झा जी को भी निर्देश किया था, और उनके पदाधिकारियों को भी निर्देश किया था, प्रधान सचिव को, कि आप लोग अपने स्तर चले जाएं और पूरा टीम जाकर जांच करे कहाँ क्या कमी है, क्या विषय। जिला के कलेक्टरों से, एसपी से, सबसे फीडबैक लिया गया और लिख करके वहाँ के अंचलाधिकारी और बीडीओ से लेकर के सीओ इंजीनियर से सबसा फीडबैक लिया गया। उस अवसर पर काम चल रहा है। देखिए, बाढ़ और दहाड़ ये जो आपदा, प्राकृतिक आपदा है, ये हमारे आपके बस का रोग नहीं है। ये प्राकृतिक आपदा जो है एक अलग आपदा होता है, और इससे हम लोग को निजात पाने के लिए सरकार अपना जो भी उचित कदम उठाती है, किसी को छोड़ती नहीं है। लेकिन लोग जो है कुछ अपने जनता जो है चाहती है कि भाई हमको तुरंत तुरंत जो है रिलीफ मिल जाए। तो तुरंत रिलीफ के लिए सरकार बैठी हुई है। सरकार अपना क्राइटेरिया बनाती है, सरकार का एक नजरिया होता है। डीएम उसके रिपोर्ट करते हैं, डीएम के बाद प्रधान सचिव और सरकार तक बात जाती है, फिर सरकार उस पर संज्ञान लेकर के जो उचित होता है उनको अपना जो उसका सुविधा दिया जाता है। बिल्कुल वैसी कोई बात नहीं है। बिल्कुल ठीक है सर, सरकार उसका सरकार संज्ञान, बिल्कुल सजग है। बिल्कुल सरकार अगर उसका संज्ञान ले रही है। मेरा सवाल ये है सर, और हमारे ये जो क्वेश्चनरीज जैसे मैंने आपको बताया था, स्टूडेंट्स का सवाल ये है कि कब तक ऐसा होता रहेगा कि हम लोग पहले से तैयारी करेंगे लेकिन आउटपुट फिर उसके बाद फिर से आउटपुट वहीं आ जाता है। हर बार मौतें हो रही हैं, हर बार। देखिए सर, कई मैं जानता हूं, मैं मानता हूं कि ये जो आपदाएं हैं, ये जो नेचुरल डिजास्टर्स हैं, इसके ऊपर आपका कंट्रोल नहीं है। लेकिन अब पूरा जो विश्व है वो इन चीजों से टैकल करने के लिए अलग अलग व्यवस्थाएं करता है। कई जगह जहाँ पे स्टॉर्म्स आते हैं वहां पे उससे पहले चेतावनी देके जगहों को खाली करा दिया जाता है, कहीं और ले जाया जाता है। अगर इस तरह की सिचुएशंस आ रही हैं तो क्या सरकार इस तरफ सोच रही है? क्योंकि बहुत साल हो बिल्कुल गए बिल्कुल सर, सोच रही है। बिल्कुल 2020 सोच में आ रही गए है हम। सर। बिल्कुल सोच रही है ना। तो जहाँ जहाँ हम सरकार को लगता है कि ये लोग काफी असुरक्षित हैं, तो वहाँ का जिला प्रशासन को आदेशित किया जाता है कि आप लोग इनको उठा करके अलग कहीं सेफ जगह ले जाइए। इनको खाना पीने का व्यवस्था, सब चीज की व्यवस्था सरकार कर रही है। इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। सरकार अपने तरफ से कोई कदम नहीं छोड़ती है। जैसा लोग बोलते हैं कि भाई तो साहब हम कोई आगे व्यवस्था। आगे हम देख सकते हैं कि जल्द ही ऐसी कोई सुविधाएं आएंगी या ऐसी कोई सिचुएशंस आएंगी जिसमें पहले से ही लोगों को बताकर उनको शिफ्ट कराने का प्लानिंग सरकार करेगी। निश्चित निश्चित। मैं तो आपको बताना चाहूंगा, माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से पहले भी कहा है और आज भी कहा है, कई बार उन्हें 15-20 बार कहा है कि सबसे पहला अगर बिहार के राज्य को उस पर हक है तो आपदा पीड़ित लोगों का है, और आपदा पीड़ित के लिए हमारी राशि जो है एकदम पहले सबसे पहला हक उसका होगा। ये मुख्यमंत्री जी कई बार बोल चुके हैं, और हम लोग भी ये बात को बोल रहे हैं कि कहीं कोई राशि में कमी नहीं होने दी जाएगी। राज्य का पहला जो हक है उसी आपदा पीड़ित लोगों का है। चलिए सर, उसके बाद ही आते कोई बात। हैं इसी बात पर आते हैं आगे। एक अगला सवाल सर मैं आपके पास लाता हूं, और सर मैं इन सारी बातों को एज अ रिकॉर्ड रख रहा हूं क्योंकि अगली बार जब हमारी मुलाकात होगी और अगली बार जब हम इन सवालों के साथ आपके पास आएंगे तो फिर आपको इनका जवाब देना पड़ेगा सर, ठीक है? निश्चित निश्चित निश्चित। चलिए, तो अगला सवाल है सर, बिहार एक देखिए, दो सवाल हैं लेकिन मैं एक सवाल है लेकिन मैं इसे दो हिस्सों में बांट रहा हूं। पहला सवाल है, हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा खेमा बिहार के पास है। अगर मैं एग्रीकल्चर की बात करूं, अगर मैं बात करूं चावल की उगाई की, चावल के एक्सपोर्ट की, तो बिहार एक बड़ा नाम आता है। जी कितना हम इसको इंडस्ट्रियलाइज कर सकते हैं? मैं अगर आपको बताऊं सर, मैं अगर बिहार की बात करूं 2014 से, अगर मैं जी बात करूं 2014 से बिहार में एक काफी जगहों पे प्लाकार्ड्स आ गए थे, काफी जगहों पे बोर्ड्स लगाए गए, बड़े बड़े बोर्ड्स जी लगाए गए जिसमें वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन करने की कोशिश की गई, वहां पे टूरिज्म को बढ़ाने की कोशिश की गई, टूरिज्म को बढ़ावा देने की कोशिश करी गई। सीतामढ़ी जो आपका एरिया है, जो कि भगवान राम और भगवान माता सीता का जो उनके लिए पूज्य जो स्थान है, वहां पर भी हम टूरिज्म को उस तरीके से उस लेवल पे नहीं लेके आ पा रहे हैं, उसकी मार्केटिंग नहीं लेके आ पा रहे हैं। एग्रीकल्चर की हम बात करें तो एग्रीकल्चर जितना प्राइवेटाइज्ड हो चुका है उतना तो बढ़ा है, लेकिन सरकार की ओर से ये एक्सपेरिमेंट्स या सरकार की ओर से ऐसे स्टेप्स जो कि इन एग्रीकल्चरलिस्ट को ही बिजनेस में कन्वर्ट करेंगे, ये कब दिखाई देंगे? देखिए, दिखाई क्या देना है, तो बिल्कुल साफ दिख रहा है। जितने आपके धान क्रय केंद्र सरकार के द्वारा चलाया गया था, आपको ध्यान होगा, जो भी लोग चावल की खेती करते थे किसान हमारे, उनको सरकार ने धान क्रय केंद्र की स्थापना की थी हर पंचायतों में। और जितने किसान उगाई करते थे सीधे उस प्लांट को देते थे वहां,
और वहां धान का मशीन लगता था, उस पैक्स के माध्यम से हो या सरकार के माध्यम से ब्लॉक में हो, और उन किसानों को उचित पैसा दे दिया जाता था, और वो धान धान को जो है सो चावल में कन्वर्ट कर करके और सप्लाई किया सरकार किया करती थी। उसमें कहीं नहीं, हम लोग नहीं सर, किसान भी उपस्थित नहीं है कहीं। मैं बात कर रहा हूँ इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की। आप सरकार, मैं बिल्कुल मानता हूं कि सरकार ने ऐसी व्यवस्थाएं करी हैं जिससे कि किसान जो है वो अपना जी अपनी जो धान है वो बेच सके, लोकल जी कलेक्शन सेंटर्स को बेच सके आगे, जी। फिर उसके बाद जो भी गरीब किसान है उसको इधर उधर ना जाना पड़े। मैं बात कर रहा हूँ सर किसानों को बिजनेस में कन्वर्ट करने की, किसानों को बिजनेसमैन बनाने की। एक ऐसी प्रक्रिया तो होनी चाहिए ना सर जहां पे वो खुद ही इकोनॉमिकली वायबल हो जाएं, वो खुद अपने बिजनेस को समझ देखिए सके, वो लोगों से कनेक्ट हो सके। माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से अभी पूरे पेपर से, मीडिया से, और ये पूरा कि जितना भी अगर धान से संबंधित हो या कोई भी अन्य व्यवसाय हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मखाना उद्योग हो, चाहे जो भी आप उद्योग लगाना चाहते हैं, उसके लिए सरकार जो है 80% फाइनेंस करने के लिए तैयार है। 20% लगाने के लिए पूरी कंपनियां कहीं से भी कोई भी व्यवसायी चाहता हो कि लगा दे, 20% लगा दे। राज्य सरकार उसको जमीन उपलब्ध करा रही है, और राज्य सरकार 80% को कर्ज भी उपलब्ध कराएगी अपने दमबूते पर। अब इंडस्ट्री के लिए इतना बड़ा मौका कहाँ से होगा? हर जिला में ये फीडबैक चल रहा है और सबको बता दिया गया है, लेकिन सर उसके तो बाद कहीं कोई प्रॉब्लम संशय तो नहीं। यही आती है ना, सरकार तो फंडिंग देती है, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने पहले फंडिंग्स दी थी, लोगों ने उसका फायदा उठाने की कोशिश भी करी, लेकिन होता क्या है कि वो फंडिंग जाती है बैंक के पास। जब वो फंडिंग जाती है बैंक के पास, बैंक बीच में बैठता है और बैंक बोलता है, अगर मैं बात करूं बड़े कोल्ड स्टोरेजेस लगाने की या मैं बात करूं बड़े लोकल कलेक्शन सेंटर्स लगाने की, अगर कोई किसान ऐसा सोचता है, जो कि उसे सोचना चाहिए आज के दौर में, क्योंकि डिमांड अब बाहर बढ़ने लगी है, आउट ऑफ इंडिया भी बढ़ने लगी है, इनसाइड इंडिया भी बढ़ने लगी है। लेकिन जब वो किसान सोचता है और उसको फंडिंग सेंटर से या आपकी सरकार की तरफ से मुहैया करवा भी दी जाती है, बैंक जब बीच में बैठता है वो बोलता है कि आपकी जमीन की कॉस्ट उतनी नहीं है जिसके बेसिस में पहला सेट उस बिल का निकाला जाए, वहां किसान दब जाता है निश्चित। सर, वहां पे देखिए फाइनेंसर बीच में आ जाते हैं। देखिए हमारे यहाँ निश्चित इस तरह की बात है जो आपने कही है। उसमें हम लोग होता क्या है कि जो हमारे गरीब किसान है, वो एक तो इनकम टैक्स रिटर्न भरना नहीं जानते हैं, जीएसटी भरना नहीं जानते थे, और बैंकों का जो आरबीआई का जो रूल रेगुलेशन है, या जो बैंकों का प्रावधान है, या चाहे लोन का जो प्रक्रिया है, उसमें इनकम टैक्स आईटी रिटर्न फाइल निश्चित जरूरी है, और सीए का ऑडिटिंग रिपोर्ट बहुत जरूरी है। ये कोई फॉर्म एस्टेब्लिश नहीं रहता है। पैसा तो लोग कमा लेते हैं, धान उगाई करते हैं या पैसा कमा के रख लेते हैं घर में, लेकिन वो उस नेचर में नहीं जाते हैं, बिजनेस में कन्वर्ट नहीं होना चाहते हैं, वो सीखना नहीं चाहते हैं। इसी के कारण है कि मूलतः वो लोग छट जाते हैं। लेकिन जो व्यवसायी लोग हैं, वो इनकम टैक्स समय भरते हैं, जो अपना जीएसटी रिटर्न सही पे डाल रहे हैं, और अपना इकोनॉमिकल जो स्टेटमेंट है सीए के माध्यम से अपडेट कर रहे हैं, और उनका जो अपना जो पेपर जो अपडेट रहता है, तो उसमें कहीं बैंक का कोई कोना नहीं करना पड़ेगा। सरकार का किताब भी खुला हुआ है और बैंक का किताब भी खुला हुआ है। आप वहां जाए और सीधे अपना अप्लाई करें, और जो आप क्राइटेरिया फुलफिल करेंगे, निश्चित आपको लोन मिलेगा, उसमें कहीं कोई सेंस नहीं है। लेकिन जो लोग क्राइटेरिया फुल नहीं करते हैं, वो लोग तो बोलेंगे ही कि हमको दिक्कत है। अब चवन्नी हम गवर्नमेंट को टैक्स नहीं देते हैं, और चवन्नी हम गवर्नमेंट का बिल नहीं भरते हैं, और हम रिक्वायरमेंट करते हैं कि साहब हमको पूरा का पूरा हमको जता मिल जाए, ये नहीं सर, संभव मेरा नहीं है। मेरा सवाल है कि सरकार भी कहीं से कर्ज देती है तो कुछ ना कुछ मेरा उसको चाहिए। मेरा मेरा सवाल है कि कर्ज मिल चुका है, सरकार ने तो कर्ज दे दिया है। जब हम वो तो बैंक, दे दिया। हाँ, जब हम बैंक की बात कर रहे हैं, बैंक जब जमीन की बात करती है, वो एक एक हमारे यहाँ एक सर एक सिस्टम है जो कि प्रिवेंटिव भी है कुछ हद तक, लेकिन वो बोलता है कि आपकी जमीन को हम, आप क्या गिरवी रखते हैं सामने, या आप क्या चीज आगे प्रोजेक्ट करते हैं उस पर्टिकुलर चीज के लिए। तो मेरा सवाल उस पे था। बहरहाल चलिए। निश्चित रूप से आपने जो कहा, बैंक अगर कोई लोन देगी तो रिकवरी का तो सोचेगी ना अपना, कि हमको बिल्कुल। रिकवरी कहाँ से होगा। बिना लेकिन रिकवरी का कोई देगा नहीं। एब्सोल्युटली सर, लेकिन उसी की बात मैं कर रहा हूं कि अगर बड़ा अमाउंट हो जाता है, कोई बड़ा सोचता है, उसके पास उतनी जगह नहीं है, तो वो क्या कहां से कंसल्टेंसी ले सकता है? क्या सरकार ने ऐसी कोई कंसल्टेंसी के माध्यम बनाए हैं उनके लिए? क्यों नहीं, स्किल डेवलपमेंट नहीं है, कौशल विकास चल रहा है, सब कई सर वो कार्यक्रम चल रहा है। बिजनेस कंसल्टेंसी अलग हो गई सर, बिजनेस कंसल्टेंसी में लोग, रोजगार ही चाहिए ना, रोजगार ही चाहिए, हाँ बेरोजगार बिल्कुल, वो फिर उनको, वो भी हो जाएगा। ठीक। तो मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं सर, क्योंकि ये सारी चीजें आपके माध्यम से हम बार बार आपको पकड़ते रहेंगे सर इसमें। अभी तो हम लोग को अति पिछड़ा के माध्यम से और एसपी के माध्यम से उद्योग के लिए 10-10 लाख रुपया लोन मिल रहा है, विदाउट किसी बैंक की मौजूद नहीं है। आप ट्रेनिंग के लिए पंद्रह सर दिन जब का। मैं आपकी बात समझ रहा हूं सर, लेकिन जब मैं आपसे बात करूंगा तो मैं आपको पूरे ही, मैं सबका आपको लीडर मान के बात करूंगा सर, क्योंकि जी जी हम जब आपसे बात करते हैं, ठीक, आप अति पिछड़ा वर्ग को आप देख रहे हैं, आप उनकी मुश्किलों जी को समझते हैं, उनकी बातों को पढ़ते हैं, समझते हैं, और उसके हिसाब से उन्हें मेन फ्रेम में लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब आप मेन जी। फ्रेम में लाने की कोशिश करते हैं तो आप मेन फ्रेम को भी तो पढ़ते हैं सर।
आप निश्चित लोगों को भी निश्चित। तो पढ़ते हैं, लोगों के साथ भी आप बात करते हैं, उनके बारे में भी समझते हैं, उनकी तकलीफों को भी आप समझते हैं, और समझना भी चाहिए, और उनको समझना होगा भी। तो इसीलिए ये सवाल आपसे पूछ रहे हैं सर, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंटेड होंगे, और आपसे हम वापस इन सवालों पे आपको हम पकड़ेंगे, आपसे हम वार्तालाप करेंगे। दूसरी बात सर, आपने करी बिजनेस की बात। कुछ बच्चों ने बिहार के, जो दिल्ली में हैं, मुंबई में हैं, पुणे में हैं, अब उन लोगों ने बिहार की तरफ रुख किया है। अब वे लोग उधर खेती में जा रहे हैं, जैसे कि मशरूम की खेती उन लोगों ने शुरू करी है, बड़े लेवल पे शुरू करी है। कुछ लोगों ने अपने पुराने खेतों को, जो कि बंजर पड़े थे, उनको वापस, या जो ठेके पे दे दिए गए थे, अब उनको उन्होंने खुद ही यूज करना शुरू करा है, खुद उसके ऊपर वो काम कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में दुविधा रहती है सिक्योरिटी की। क्या कहना चाहेंगे सर आप उनको, कि उनका बिजनेस कितना सिक्योर है आपके राज्य में? 101% सिक्योर है बिजनेस उनका कहीं कोई ये नहीं है। अगर मशरूम का इतना बड़ा डिमांड है, हम बताइए बिहार में भी है और बाहर भी डिमांड यहाँ सप्लाई हो सकता है। मशरूम की खेती करने वाले को कहीं नुकसान कोई पसंद नहीं है। जब अब उनकी अपनी और अगर जमीन है, तो अगर वो लगन से काम कर देंगे, एक दो लेबर भी रख लेंगे, करवाएंगे, तो बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है। उसमें एकदम सिक्योर है। सरकार भी जहाँ जरूरत पड़ेगी वहाँ उन लोग को मदद करने को तैयार है। और सर कैसे आप प्रिवेंट करेंगे? दो स्केमेटिक्स बन जाते हैं, एक बन जाता है यूनियनशिप, एक बन जाती है कैपिटलिज्म। दोनों ही एक दूसरे के लिए खतरनाक है, लेकिन दोनों ही कोई अगर एक दूसरे के ऊपर हावी हो गए, तो धंधे जो हैं वो जब उनके ऊपर नुकसान आता है। यूपी सरकार ने एक बहुत अहम फैसला लिया है, जितना भी कैपिटलिज्म के तहत जो भी प्रॉब्लम्स होंगे, उसको वो सीधे क्रिमिनल कोड के अंदर डालेगा, और वो यूनियनबाजी को खत्म करने की तरफ जा रहे हैं। निश्चित आपकी बहुत अच्छा सरकार कदम है। आपकी सरकार इसके बारे में क्या सोचती है सर? देखिए कैपिटलिज्म जो है खत्म होने वाला है नहीं। ये उद्योगपति जो है अपने आप को हमेशा अपना करते रहते हैं, किसानों का कम पैसा में खरीद लेना और उसको अपना ये कर देना, ये तो उनका होता रहता है, पूंजी निवेश वाला जो काट के। लेकिन सरकार जितना भी हो सकता है प्रतिबंध इस पर लगाएगी, और सरकार हमेशा प्रतिबंध लगा करके काम करती रहती है। ठीक है सर, बहुत बढ़िया सर, बहुत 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 धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे सवालों का जवाब दिया। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये सवाल आपके साथ ही बने रहेंगे, आपके साथ अटैच कर दिए जाएंगे सर। आपके पास लोग आएंगे, इन सवालों के जवाब आज जो आपने हमें कोई जवाब बात नहीं। दिए हैं उनके बारे में वो पूछेंगे। जाते जाते मैं अपने दर्शकों को एक और बात बताना चाहूंगा। कल एक बड़ी खबर उत्तराखंड के और हिंदुस्तान के सभी लोगों के लिए थी। 1 अक्टूबर और 2 अक्टूबर को जहां पर मुजफ्फरनगर कांड हुआ था, उत्तराखंड से आने वाले लोगों के लिए कई शहादतें हुई। जब उत्तराखंड से आ रही बसों में आ रही महिला बसों में आ रहे लोगों को मुजफ्फर रामपुर तिराहा पर रोक दिया गया, कई लोगों की हत्याएं हुई, कई औरतों के साथ अभद्रता हुई, उनके सम्मान को छिन्नत कर दिया गया। इसके ऊपर केस पहले नेगी जी, जो उत्तराखंड जनमोर्चा के नेगी जी थे, वे लड़ रहे थे, और उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया। उनके देहांत के बाद ये केस कहीं खोसा गया था, लेकिन अब यूथ फॉर यूके की एक टीम है जिसने वकीलों के साथ मिलकर इस केस को वापस खोलने की कोशिश करी है। और कल सुप्रीम कोर्ट का ये बयान था कि ये केस वापस नैनीताल हाई कोर्ट में जाना चाहिए। तो अब ये नैनीताल कोर्ट में लड़ा जाएगा। इस पे जरूर नजर बनाए रखें इन्वेस्टिगेशन पे, बिहार में लिंक रोड के तोड़े जाने पर नजर बनाए रखें, बिहार में वापस शिक्षा पद्धति के चरम पे आने पर, और विश्वास रखें और नजर बनाए रखें गंगा के उद्गम से गंगा के सागर में जाने तक। ये मिशन है, ये एजुकेशन है, और यही बहाव रहेगा मिस फायर का। मिलते हैं आपसे मिस फायर के अगले एपिसोड में। संतोष जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत हमारे बहुत साथ धन्यवाद। मिलने के लिए, और बहुत धन्यवाद। बहुत आपको बधाई आपके काम के लिए, और बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं इन सारी तकलीफों बाहर निकलने के लिए, और समाज को वापस उसी प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए जिसमें कहीं ना कहीं आपके जो बड़े थे, आपके जो पूर्वज थे, आपके जो अग्रज थे, जॉर्ज फर्नांडिस लोग, और जितने भी लोगों ने इस पार्टी के लिए अपना बलिदान दिया है, उनके सपनों को साकार करने के लिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सर। जय हिंद।